class 4 students, hope you all are good and safe at your places. So yes, students, welcome back to our EVS class. This class will be the last, it is the last chapter of the syllabus. So today our chapter will be completed and I also will be sending its notebook work and book work tomorrow. Not today, I will not be sending today. It is not ready. So tomorrow I will be sending the book work and notebook work of this chapter too. So yes, as we were doing chapter number 28, workforce and energy. So in the previous sessions, I told you about the force. So what is force? Force kya hota hai? I told you the push or pull on a body, like push or pull applied on a body, that is known as a force, right? So today we will be learning about work and energy, that what is work and what is energy, that is the left. So we are starting with the work. Work kya hota hai? Work daily we are doing that, right? You are doing your homework, you are doing your classwork, you are doing some work with your mother, you are helping your father with in some work. So we are doing work. Now what is work? What is work? You know which the force that I told you, that force. Now force, what is the force? Force is the push or pull applied on a body. Now that when force moves a body, jab jis जो फोर्स है जब वो किसी बॉडी को मूव कर देगी, लाइक ये है, इस बोर्ड को मैं हिला रही हूँ, आई कैन डू दिस. सो हियर आई एम यूजिंग माय फोर्स, आई एम पुशिंग, आई एम पुलिंग लाइक दिस. सो व्हेन फोर्स मूव्स अ बॉडी, जब फोर्स किसी बॉडी को मूव कर देती है, इट मींस हियर द वर्क इज टू बी डन. तो वहां पर वर्क हो रहा है, इट मींस दैट वर्क इज सेट टू बी डन. Clear? So when what happen when we apply force on an object, किसी भी object में जब हम force apply करेंगे, so what will happen is if it may start moving, right? वो move करना start कर देगा, it may stop हो जाएगा, और इट मे चेंज द डायरेक्शन. वो डायरेक्शन भी चेंज हो सकती है उसकी, राइट? अगर हम किस चीज को पुश कर रहे हैं, किस चीज को पुल कर रहे हैं, उसकी शेप चेंज होती है, डायरेक्शन चेंज हो सकती है, उसका जो भी मोमेंट है वो रुक सकती है या चल भी सकती है. सो दिस इज द थिंग कि जब हम किसी भी बॉडी पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो ये सब चीजें होती हैं, राइट? नाउ व्हेन एनी ऑफ दीज थिंग्स हैपन, जब भी ये चीजें होंगी, कहीं कोई बॉडी मूव कर रही है, कोई बॉडी स्टॉप हो रही है, इट मींस दैट इज वर्क टू बी डन. इट मींस वहां पर जो वर्क है, दैट वर्क इज सेट टू बी डन. वहां पर वर्क हो रहा है. सो वर्क इज सेट टू बी डन ओनली व्हेन अ फोर्स मूव्स अ बॉडी थ्रू अ डिस्टेंस. जब एक फोर्स है किसी बॉडी को मूव कर रही है दूर से डिस्टेंस तक, ठीक है? सो दैट इज द वर्क, दैट इज द मीनिंग ऑफ वर्क. लाइक जब एक चाइल्ड पुश करेगा इस चेयर को, या चेयर, तो उससे क्या होगा, चेयर मूव करेगी. इट मींस वर्क इज सेट टू बी डन. बट व्हेन ही और शी पुशेस अ वॉल, जब वो वॉल को पुश करेंगे तब, राइट? सो द वॉल डजंट मूव, तब वॉल मूव नहीं करेगी, सो नो वर्क इज बीइंग डन. तो वहां पर वर्क मूव नहीं, वहां पर वर्क नहीं हुआ. लाइक आई एम पुशिंग दिस वॉल, आई कैन नॉट, राइट? इट विल नॉट लाइक change the direction, it will not move, it will not stop, because it is the hard thing. The things we can move, right? And things moved, and this process is the work. Okay, jab wo done ho jaye, jo kaam hamara ho jaye, jo work ho jaye, that time the work is to be done. Now, next is, what is energy? Energy is the ability to do work. Energy means जितना हम एबल है उस वर्क को करने के लिए, दैट इज द एनर्जी, राइट? जितनी हमारे अंदर एबिलिटी है, हम किसी काम को करने के लिए एबल हैं, लाइक वी हैव एनर्जी टू डू दैट वर्क, इट मींस दैट इज एनर्जी, राइट? सो ऑल लिविंग थिंग्स यूज एनर्जी टू वर्क. अब हम हैं, हम कोई भी वर्क कर रहे हैं, तो उसके लिए वी नीड एनर्जी. विदाउट एनर्जी वी कैन नॉट डू एनीथिंग, एंड इफ यू विल नॉट ईट एनीथिंग, वी विल नॉट गेट एनी एनर्जी इन इट इन आवर सेल्फ, right? If you will not eat chapati, if you will not eat rice, so you will not get that energy which you want, right? So now
I'm going to tell you about the sources of energy. There are some sources of energy जिससे हमें energy मिलती है. Sources are sun. Sun is the main source of energy, right? Sun से sun जो है वो हमें heat जो आ रही है sun से is the main source of energy on the earth. Then wind. Wind energy is the main source of like movement in the air. Air में जो movement होती है it is just because of the wind. And then water. So, जो वाटर से सोर्स एनर्जी आया दैट इज वाटर एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड बाय द मूवमेंट ऑफ वाटर. वाटर के मूवमेंट से जो वाटर में एनर्जी क्रिएट कर रहा है. देन एटम. एटम इज द थिंग विच यू विल बी लर्निंग इन द हायर क्लासेस. सो हेयर आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू अबाउट द एटम्स. सो यू विल बी कंफ्यूज अबाउट इट, राइट. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द फॉर्म्स ऑफ एनर्जी. सो देर आर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी. We are going to learn in this session forms of energy. I will be telling you about many forms. First is the muscular energy. As हमने जैसे पढ़ा था muscular force, right? अब हम पढ़ रहे हैं muscular energy. Now what is muscular energy? When we lift, pull और push an object. जब भी हम कोई चीज को उठाते हैं, pull करते हैं, push करते हैं, we use energy stored in our muscles. सो जो एनर्जी हम यूज़ कर रहे हैं वो कहाँ से यूज़ कर रहे हैं? जो हमारी मसल्स में है उस एनर्जी को यूज़ करें. दैट्स व्हाई इट्स नेम इज मस्कुलर एनर्जी. नाउ द एनर्जी स्टोर्ड इन द मसल्स ऑफ ह्यूमन बीइंग्स और एनिमल्स. सो जो एनर्जी ह्यूमन बीइंग्स और एनिमल्स के जैसे एनिमल्स भी हैं जो लाइक वर्क कर रहे हैं, राइट. वो अपने ऊपर लिफ्ट करके जाते हैं बहुत सारा सामान. So they are also having energy. So the energy which is in like human beings and animals, that energy is known as muscular energy. That energy is known as muscular energy. So it is similar to the force. Now what is wind energy? So next is wind energy. Wind energy. You know, moving air is called wind. Air जो move कर रही है उसको बोलते हैं wind. And wind possesses energy. जो wind move कर रही है और वो क्या करेगी, wind क्या करेगी, एक energy को process करेगी, energy create करती है. And that energy is known as wind energy. Clear? So wind energy can be used to rotate the blades of a windmill. Windmill देखा है ना आपने, जिसे कहते हैं हम पवन चक्की, राइट. इससे ये मशीन होती है जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है. सो दिस एनर्जी इज यूज टू रन पंप्स टू ड्रॉ अंडरग्राउंड वाटर एंड जनरेट इलेक्ट्रिसिटी. इससे इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट होती है और जो अंडरग्राउंड वाटर है वो भी रन करता है. सो इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द विंड एनर्जी. देन नेक्स्ट इज वाटर एनर्जी. सो व्हाट इज वाटर एनर्जी? जैसे आपको सोर्सेज बताए थे मैंने, सो दीज आर द एनर्जीज. Now water energy, it is the like moving water which has energy in it. अब जैसे moving air थी that is known as wind. Moving water that has energy in it. Moving water में भी energy है. So falling water from dams, जो dams होते हैं, बांध बने होते हैं, it is used to rotate turbines and to generate electricity. ये भी क्या करता है, वाटर भी क्या करता है, हेल्प करता है इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने में. इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसेस बाय द एनर्जी ऑफ फ्लोइंग वाटर. जैसे वाटर फ्लो हो रहा है काफी फ्लो से, एंड द एनर्जी यूज्ड बाय वाटर इज नोन एज हाइड्रो एंड सॉरी द एनर्जी ऑफ फ्लोइंग वाटर इज कॉल्ड हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. उसको बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी जिस एनर्जी जिस वाटर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी दैट इज नोन एज हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. Clear about the water energy. Then next is heat energy. Now what is heat energy? Heat हमें कहाँ से मिलती है? Heat we get from the sun, right? So energy present in hot body, जो भी कोई hot body है like sun, so वो होगा heat energy. It's called heat energy. It is obtained by burning fuels. जैसे हम कई बार fuels burn करते हैं like wood, coal and petrol. So the heat produced by burning petrol in a car engine, जैसे भी कार का इंजन है वो कैसे चलेगा जब उसमें पेट्रोल क्या करेगा, हीट प्रोड्यूस करेगा. सो इट विल स्टार्ट वर्क, इंजन विल स्टार्ट वर्किंग एंड इट इज सो द इंजन प्रोवाइड्स एनर्जी नीडेड टू रन द
कार, उस कार को रन करने के लिए कौन सी एनर्जी चाहिए होगी? दैट इज द हीट एनर्जी, राइट? नाउ द नेक्स्ट इज आर इलेक्ट्रिकल एनर्जी. नाउ व्हाट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी? सी, आफ्टर दिस आई विल बी टेलिंग यू अबाउट साउंड एनर्जी. Yes, so these are the six energy we will be learning today. So electrical energy is the energy that we obtain. Wo energy that we obtain from electricity. Wo energy jo hume electricity se mili, that is known as the electrical energy, right? Jaise hum electric energy to light electric bulbs, राइट, हम यूज करें इलेक्ट्रिक एनर्जी को इलेक्ट्रिक बल्ब्स को ब्लॉक करने के लिए एंड रन डिफरेंट इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस. कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस है, कंप्यूटर, गीजर ऑन एंड बहुत सारी चीज़ें हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती हैं. एलईडी टीवी स्क्रीन एंड ऑल द थिंग्स विच आर रन फ्रॉम विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो इट इज़ द एनर्जी दैट वी ऑब्टेन फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी इज कॉल्ड इलेक्ट्रिकल एनर्जी. क्लियर? नाउ वट इज साउंड एनर्जी? साउंड इज ऑल्सो फॉर्म ऑफ एनर्जी. साउंड भी एक एनर्जी का ही फॉर्म है. जैसे साउंड इज ऑल्सो फॉर्म ऑफ एनर्जी. साउंड इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी इज एक्सपीरियंस व्हेन साउंड फ्रॉम एन अलार्म क्लॉक और कॉल बेल ट्रेवल्स टू अस. अब जैसे कोई भी घर आता है हमारे, दे रिंग द बेल, राइट? बेल को रिंग करेंगे. सो जो बेल रिंग हो रही है दैट इज कनेक्टेड विद इलेक्ट्रिसिटी, राइट? वो इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट है. बट वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होकर आ रही है हमारे पास? हमारे पास आ रही है साउंड उसकी. सो दैट इज कन्वर्टेड इनटू द साउंड एनर्जी. सो दैट एनर्जी इज नोन एज साउंड एनर्जी. क्लियर? एंड अलार्म क्लॉक की भी जो होती है वो इज दैट इज ऑल्सो द साउंड एनर्जी. नेक्स्ट इज आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट सोलर एनर्जी. सो वट इज सोलर एनर्जी? नाउ सोलर एनर्जी इज दैट वी गेट फ्रॉम द सन. वो एनर्जी जो हम सन से मिलती है दैट इज द सोलर एनर्जी. एंड दीज डेज सोलर एनर्जी इज यूज इन सोलर कुकर, सोलर हीटर्स फॉर कुकिंग एंड हीटिंग. लाइक आजकल आपने देखा होगा मोस्ट ऑफ इन द हाउसेज ऑन द फ्लोर दे आर हैविंग सोलर प्लेट्स. एंड वो सोलर प्लेट से क्या होता है, हमारे घर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है. क्लियर? हीट जनरेट करता है. सो दैट सोलर एनर्जी इज द एनर्जी दैट वी गेट फ्रॉम द सन. एंड सोलर एनर्जी इज यूज इन सोलर कुकर, सोलर हीटर जो आजकल अप्लायंसेस यूज हो रहे हैं. सो वी लर्न टुडे अबाउट वर्क, व्हाट इज एनर्जी. एंड ऑल्सो आई टोल्ड यू अबाउट द फॉर्म्स ऑफ एनर्जी. सो इट इज द मस्कुलर एनर्जी, विंड एनर्जी, वाटर एनर्जी, हीट एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, साउंड एनर्जी एंड द सोलर एनर्जी. So these are the seven energy we learned about. And what you have to do is you have to read this chapter properly. And yes, your test I will be checking soon and will be sending to all of you. Don't worry about that. So yes, that is all for today. And our syllabus is completed. Now we will be doing only revision and revision. And you have to do map also, right? And map mein agar aapko koi problem ho, I will be taking the live class. We will be clear that. Clear the doubts there. So yes students, that is all for today. Thank you so much for watching. Bye bye all and take care.